हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हो सब? आज मैंने ओपन किया है, अनबॉक्स किया है इन्वर्टर वेल्डर, जो वेल्डिंग सेट होता है यूज़ करने के लिए। ये AOG का मॉडल है। देखिए 200 एम्पायर का है ये आर्च वेल्डिंग के लिए ये मॉडल है ZX7 200D। ये इसकी स्पेसिफिकेशन लिखी हुई है। ये किसी भी वेल्डिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं आप, स्टील के लिए हो या आयरन के लिए, दोनों के लिए यूज़ हो जाता है। डिजिटल मीटर होगा यहाँ पे इसका। ये बैक साइड है इसकी, ऑन ऑफ यहाँ से होगा। ये होल्डर वायर लग जाएगी यहाँ पे, और हथ की भी लग जाएगी ऐसे यहाँ। बहुत अच्छा मॉडल है AOG का। आयरन वेल्डिंग, स्टील वेल्डिंग के लिए आसानी से यूज़ कर सकते हैं, और कैरी करना भी आसान है, कहीं भी ले जा सकते हो इसे।